तो आज हम लोग घर पे बनाने वाले हैं बोट, वो भी बैम्बू की मदद से। तो बोट बनाने के लिए पापा और मैं आ जाते हैं दुकान पे बैम्बू लेने, जिसके लिए चाहिए हमें ढेर सारे बैम्बू। तो बढ़िया बढ़िया बैम्बू छांट के और उनको बोट के साइज का कटवा के हम निकल लेते सीधा घर की ओर। तो घर आते ही मैंने सभी बैम्बुओं को स्कूटी से नीचे उतारा, जो कि काफी भारी है। तो सबसे पहले हमने बैम्बू की मदद से बोट का स्ट्रक्चर बनाया और फिर उसको अच्छे से तार की मदद से बांधना शुरू किया। लेकिन बीच गली में काम करने की वजह से हमें काफी दिक्कत आ रही है, तो इसलिए हम सारा सामान उठाकर आ जाते हैं हमारे दूसरे प्लाट में। तो बोट का स्ट्रक्चर तो बन गया, अब बारी है उसके बीच में ढेर सारे बैम्बू लगाने की, जिसमें कि दादी ने भी हमारी मदद की। पर हमने सोचा नहीं था कि बैम्बू लगाते लगाते हमारी हालत खराब हो जाएगी, क्योंकि गर्मी बहुत ज्यादा हो रखी है। लेकिन चाहे कितने भी घंटे लग जाएं, बोट तो आज बनाकर ही मानेंगे। तो पूरे 4 घंटों की मेहनत के बाद फाइनली हम सभी बैम्बुओं को एकदम मजबूती के साथ बांध देते हैं। तो अब बारी इन बैम्बुओं पे ट्यूब लगा के इसको नहर में ले जाने की। तो वो देखने के लिए सब्सक्राइब करके नेक्स्ट पार्ट का इंतजार करो। राधे राधे।